आउ आमे बे बसचु पूरा नयागढ़ पुलिस I keep on working, got purpose and worth. Music's my cure and this world is my purse. Get rid of this curse with every verse. Of course I've been hurt but some have been much worse. Leave me alone, get out of my head. Block out the opinions until I am dead. They all go to sleep but you listen instead. Listen some more and you'll cease to regret. I keep on working, I got it on track. You gonna see my name up on the flag. I sail this ship and I'll never come back. I keep this bitch on the line to attack. Never look back, I make a record like Crash. Top of my bracket. Hey guys, welcome to back my YouTube channel. तो आज आम जाऊँ नयागढ़ टाउन रेलवे स्टेशन को तो आपन से वीडियो देखेबी आ वीडियोटा भल लगे लाइक शेयर करियो। तो आम ए बड़ रोड रे जीवु आ रेलवे स्टेशन देखेबू आ छोट छोट अपार्टमेंट गुरा तैयारी हेलानी एबे आ ये रहला पछरे रेलवे ट्रैक देखो पछोट देखा दथो आ आम ए जाउछु सेपट को आगु को आ आपन को देखेबू नयागढ़ रो रेलवे स्टेशन। तो चलो अबे चालू रेलवे स्टेशन और मैं देखो पूरा एंजॉय करो। देख लो पूरा फुल व्यू जो चलो ये रहा टिकट काउंटर टिकट का ट्रेन जगह भी अच्छी ता भर भी क्लोज अच्छी डोर ओपन थे आपको देखी था भर तो एबे कोरोना जुगु ट्रेन भी डोर गुरा भी बंद कर जहाँफल भर को जाकि कोरोना भाइरस आउ स्प्रेड हो पारनी आउ ये रहा पछ गोटे रेलवे। तो ये देख पूरा सीन चार गोटा सीन पूरा एमती आउ ये रहा नया टाउन ये रहा ट्रेन रेलवे आउ ये रहा नया टाउन रो पूरा स्टेशन पूरा फुल व्यूज देख आ ये रहा स्टेशन आउ मो जन सब्सक्राइबर कहते जे तुम टे नयागढ़ स्टेशन रो देखेब ब्लॉगटा बनइब तो से रिक्वेस्ट रखा बनेली वीडियोटा आ देख बगी देख से ब्लू कलर ये रहा व्हाइट कलर मिसिकी अच्छी आउ दीटाक रेलवे डब्बा बा बगी दीटाक जॉइंट आउ ये बट देख सुंदर फूल दानी लगाई आ फूल गचर अच्छी और ये गोटे सिनेमेटिक भ्यूज आपको देखीदेवी आपड़ भी सिनेमेटिक वीडियोटा को देख आम भी बसचु नयागढ़ रेलवे स्टेशन रे आउ बढ़िया पवन हो पूरा आ चार गोटाक भ्यूज पूरा एमती आउ देख वीडियोटा पूरा लास्ट दिन भल लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब कर आउ ऊपर पूरा एमती ये रहा नयागढ़ स्टेशन लिखाई ऊपर आउ पछपट रहा ट्रेन आउ जदि वीडियोटा भल लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करेंगे आउ ये वीडियो एंड कर वीडियोटा आ जदि भल लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करके जी
आमती वीडियो देखा मो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिदिंतु आ निहाती गोटे लाइक करके चल।